आ गया जी मुर्शद के मुर्शद माशाल्लाह जी, प्यारा और ख़ूबसूरत, और जिसका आप दीदार 12 दफ़ा वीडियोस के थ्रू, मीडिया के थ्रू करते रहे हैं, और जिसकी वजह से फ़ारूक कैटल फार्म बना है, जिसकी वजह से ये डेरा बना है, जिसकी वजह से फ़ारूक भाई कहलाते हैं, उसकी जान पहचान। ऑलरेडी फील्ड में काफ़ी अर्सा काम करते हैं, लेकिन एक वजह जैसे हाइप मिलती है, ऐसा ही है, ये वजह है। ऐसा ही है। और इसको देखते देख गया, आंखों में आंसू भी थे, अभी भी है। मैं तो यकीन करें, अब पिछले 10 दिन से ये सोच रहा हूँ कि जब जाएगा तो क्या होगा। और मैं इसकी लोडिंग अनलोडिंग पे खास तौर पे मैं नहीं जाने लगा, क्योंकि मुझे अपने ऊपर इतना नहीं है कि, क्योंकि ये जानवर, और मैं आपको बता रहा हूँ ना, इसमें प्रॉफिट लॉस वाला चक्कर नहीं है, ये मेरा शौक, ये आपको बनाने वाला शौक है। माशाल्लाह, यकीनन जी आपको आज की इंटरेस्टिंग वीडियो, खास वीडियो पसंद आई होगी।